क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जैसे कि आपने किसी आर्ट को देखा और वो आपको बहुत अच्छा लगा और आपने सोच लिया अब तो इसे बनाऊंगा, लेकिन अभी नहीं, यही सोच के आपने उसे स्किप कर दिया। लेकिन जब आपको टाइम मिला उस आर्ट को बनाने का तो आपको वो आर्ट मिला ही नहीं। पता है क्यों? क्योंकि आपने उस पे लाइक नहीं किया था। और सबसे अच्छा बात यह है उस टाइप के आर्ट को कहते क्या है इसका तो आपको नाम ही नहीं पता। अब आप सोचो कैसे निकालोगे। इसलिए मैं कहता हूँ ना, अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना। अगर आपने ये सोचा ये तो लाइक मांगने का तरीका है, नहीं, ऐसा नहीं है। मेरे साथ ही ऐसा हुआ है, वही मैं बताना चाह रहा हूँ। मैंने भी इस आर्ट को पहले देखा था लेकिन मुझे इसका नाम ही नहीं पता, लेकिन मेरे क्यूट आरबी ने मुझे बता दिया।